हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आईटीआई गोल्ड टेक्निकल चैनल में आपका स्वागत है। डेली करंट अफेयर्स, वैकेंसीज इन्फॉर्मेशन एंड आईटीआई से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो बनाऊं सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसे देखिए। यदि आपको सेशन अच्छा लगता है, सेशन से कुछ जानकारी मिलती है, तो इसे लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। शेयर जरूर कीजिएगा क्योंकि यह एक एडमिट कार्ड है, एक वैकेंसी का एडमिट कार्ड आया दोस्तों, उससे रिलेटेड वीडियो है, तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो मैं आपको इस वीडियो में सारी जानकारी दे देता हूँ कि एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है, कैसे चेक करना है आपको एग्ज़ाम सिटी और एग्ज़ाम डेट। तो दोस्तों यह एडमिट कार्ड निकल कर आया है डीडीए जैसे एडमिट कार्ड है, यानी कि डीडीए जैसे टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए अभी निकल कर आई है दोस्तों। यह आज ही लेटेस्ट अपडेट आया इसका 15/2/2021 को, और यह टोटल वैकेंसी थी 637। कितनी? 637 वैकेंसी थी। डीडीए का फुल फॉर्म है दोस्तों, इसमें दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी के द्वारा यह वैकेंसी ली जा रही है और इसका भी एडमिट कार्ड आ चुका है। तो हम देख लेते हैं आगे इसमें जानकारी क्या दी गई है। इसमें फ़ीस थी दोस्तों 500 रुपये, जो आपने फॉर्म पहले भर चुके होंगे, और इससे रिलेटेड कुछ जानकारी दे देता हूँ। इसकी स्टार्टिंग डेट थी 23/3/2020, यानी कि 2020 में यह फॉर्म फिल किया गया था, और इसकी लास्ट डेट थी दोस्तों 15/5/2020, यानी कि 15 मई। और इसका कंप्यूटर टेस्ट यानी कि CBT 1 होने वाला था दोस्तों इसका 5/6 से 11/2020 में, लेकिन यह कोरोना वायरस महामारी के कारण एक्सटेंड हो गया दोस्तों, और अब यह 2021 में हो रहा है। तो अब इसमें यह जानकारी दी है दोस्तों 16/2/2021 को यह टाइपिंग टेस्ट होने जा रहा है, और डेट फॉर स्किल टेस्ट फॉर SI सीरियल नंबर दोस्तों इसका 22/23/2021 से लेकर 23 तारीख यानी कि 23 फरवरी 2021 तक यह एग्ज़ाम होगा। इसमें क्वालिफ़िकेशन चाहिए था दोस्तों BE BTech MTech और PhD वाले लोग इसमें फॉर्म फिल किए होंगे। और अब इसका एडमिट कार्ड आ गया है, तो मैं आपको पूरी जानकारी दे देता हूँ कि आपको एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है। यहीं पर टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड लिखा हुआ है, इसकी अभी आपको यहाँ क्लिक हेयर पर क्लिक कर देना, और इसके बाद में आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों। क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरीके से DDA यानी कि दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी रिक्रूटमेंट सेल का यह ऑफिशियल पेज ओपन हो जाएगा। आप इसमें अपना यूज़र आईडी वह होगा जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर था, और पासवर्ड आपको एक तो मेल आया होगा या फिर अपना डेट ऑफ बर्थ, और फिर आपको इसको लॉगिन कर देना, आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। यदि आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम जाती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, कमेंट के माध्यम से हम आपका आंसर ज़रूर देंगे। और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे और आप उसे देखें। और सेशन को लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच वॉचिंग फॉर माई वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन।